दोस्तों, अभी ठंडी का मौसम आ गया है और इस ठंडी के मौसम में ठंडे पानी से नहाना एक जंग जीतने के बराबर है। बहुत से लोग तो ऐसे हैं कि ठंडी के मौसम में 2-2 3-3 दिन तक नहाते ही नहीं हैं। इसलिए क्योंकि उनके पास पानी गर्म करने का कोई साधन नहीं है और वो ठंडा पानी से नहाना पसंद नहीं करते हैं। तो आज मैं आप लोगों को पावरफुल वाटर हीटर बनाना सिखाऊंगा, जो कि पूरे 1 बाल्टी पानी को मात्र 5 मिनट में ही इतना गर्म कर देगा कि आप उससे नहा नहीं पाएंगे। उससे नहाने के लिए आपको और ठंडा पानी उसमें मिलाना पड़ेगा और इसे बनाने के लिए आपको ज़्यादा झंझट नहीं करना है, मात्र 25 रुपये का खर्च आएगा। तो चलिए देख लेते हैं कि 1000 वाट का पावरफुल वाटर हीटर बनाने के लिए हमें कौन कौन से सामान की ज़रूरत पड़ेगी। पहले नंबर पे है हीटर कॉयल। हम लोग जो खाना बनाने के लिए हीटर का प्रयोग करते हैं, उसी हीटर में लगता है हीटर कॉयल। इस तरह का आपको एक हीटर कॉयल चाहिए, जो कि 25 रुपये में मिल जाएगा। यहाँ देखिए, रॉक्सी कंपनी का है 1000 वाट का हीटर कॉयल, जो कि 230 एसी वोल्टेज से चलता है। यदि आपको और पावरफुल बनाना है तो आप 1000 के बजाय 1500 2000 वाट का, यानी जितना वाट आप बढ़ाते जाएंगे उतना ही पावरफुल वाटर हीटर बन जाएगा। लेकिन मैं तो यही कहूँगा कि 1000 वाट का हीटर कॉयल बहुत है। यदि आप इसी कॉयल से वाटर हीटर बनाते हैं तो पूरा 20 लीटर वाला बाल्टी मात्र 5 मिनट के अंदर पूरी तरह से गर्म कर देगा। और इसी के साथ में ये नट बोल्ट मिल जाते हैं। इसके अलावा हमें इस तरीके के अच्छे क्वालिटी के वायर की ज़रूरत पड़ेगी। ये मेरा वायर कॉपर का है, आप चाहें तो एल्युमिनियम वाले वायर का प्रयोग कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद इस तरीके का आपको डंडा लेना है, चाहे लकड़ी का कोई भी टुकड़ा हो, यानी इस तरह का लंबा लकड़ी का टुकड़ा होना चाहिए या फिर डंडा। और इस डंडे में हमें 2 कील ठोकना है। तो यदि आपके पास कील है तो कील ले लीजिए, नहीं तो इस तरीके का स्क्रू का प्रयोग कर सकते हैं। तो चलिए अब हम वाटर हीटर बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि इस डंडे में लगभग 4 अंगुल छोड़कर ऊपर में यहाँ पर एक कील ठोक देना है। देखिए, इस डंडे में हमने कील को ठोक दिया है। अभी हमें इसी कील में ये जो कॉयल है इसको इस तरीके से फंसा देना है। और फंसाने के बाद इस कॉयल को हमें इस डंडे में इस तरीके से लपेटते जाना है। लपेटने के बाद ये कॉयल जहाँ पे अंतिम होता है वहाँ पे एक और कील हमें ठोक देना है। देखिए, पहला कील यहाँ पे है और इस कॉयल को हमने इस तरीके से घुमाते घुमाते और लास्ट जहाँ पे होता है वहाँ पे हमने एक और कील ठोक दिया है। ये कील तो थोड़ा छोटा है, आप मजबूत कील लीजिए और उसको अच्छी प्रकार से ठोक दीजिए ताकि ये बिल्कुल निकले नहीं। उसके बाद इस तार को हम लगभग 1 इंच में छील लेंगे। देखिए, इतना हम छील देंगे। अब हम एक तार को यहाँ नीचे में लपेटेंगे और नीचे में केवल कील में नहीं लपेटना है, आपको इस कॉयल में भी इस तरीके से डालकर उसके बाद इसमें इस तरीके से लपेट देना है। अब दूसरा तार बचता है, तो इस दूसरे तार को यहाँ हम ऊपर में लपेटेंगे। स्प्रिंग में हमें इस तरीके से डालकर उसके बाद इस तरीके से लपेट देना है। तो देखिए दोस्तों, हमारा पावरफुल वाटर हीटर बनकर पूरी तरह से रेडी है। यदि हम इस वायर को इसी तरीके से रखते हैं तो हो सकता है जब ये कॉयल गर्म होगा तो ये तार इसमें चिपक सकता है। तो इसके सेफ्टी के लिए हमें कुछ और काम करना पड़ेगा। इस कॉयल के साथ में जो इसका नट बोल्ट और वायर मिला है, इसको हम पहले खोल लेते हैं। उसके बाद इसे हम इस तरीके से सीधा कर लेंगे और दोनों को आपस में जोड़ देना है। उसके बाद इस कॉयल के 2 इंच छोड़कर हम इस तार को इस तरीके से टाइट कर देंगे और अच्छे प्रकार से टाइट कर देना है ताकि ये कहीं खिसके नहीं। देखिए, सही से टाइट हो गया है। अब ये जो नीचे से तार आया है इसको हम यहाँ पर ऊपर में थोड़ा सा लपेट देंगे। देखिए, वैसे तो आप इसे नहीं भी लगाएंगे तो चलेगा, लेकिन इसे लगाने से होगा ये कि ये तार जो है ऊपर ऊपर आ जाएगा, इस कॉयल में टच नहीं होगा। और जब इस तार में टच नहीं होगा
तो ये तार इसमें चिपकेगा नहीं। तो दोस्तों अभी ये पावरफुल वाटर हीटर बनकर पूरी तरह से तैयार है। अब चलिए हम चेक कर लेते हैं कि ये अच्छी प्रकार से पानी को गर्म करता है कि नहीं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक बाल्टी पानी है। अब हम इस बाल्टी के पानी में इस कॉइल को इस तरीके से डाल देंगे। और जब भी आप बाल्टी में इस कॉइल को डालेंगे तो आपको एक चीज़ का ध्यान रहे कि ये जो कॉइल है पूरी तरह से पानी में डूबा होना चाहिए। ये कॉइल पानी से यदि ऊपर इस तरीके से रहेगा तो ये कॉइल जल जाएगा, इसलिए आपको इस कॉइल को पूरी तरह से पानी में ऐसे डुबा के रखना है। चूँकि ये लकड़ी में लगा है इसलिए शॉर्ट सर्किट नहीं होगा, लेकिन फिर भी जब तक आपका ये तार बिजली के बोर्ड में लगा है तब तक आप पानी में हाथ न डालें। जब भी आपको पानी को चेक करना है तो आपको इस तरीके से बाल्टी के बाहर चेक करना है। वैसे भी जब इस पानी में से भाप निकलना स्टार्ट हो जाएगा तो आप समझ जाइए कि पानी अच्छे से गर्म हो गया है। तो चलिए इस तार को हम बिजली के बोर्ड में लगाते हैं। तो दोस्तों अभी हमने बिजली के बोर्ड में इस तार को लगा दिया है। और यदि आप गौर से देखेंगे तो यहाँ देखिए कॉइल के पास में पानी में उबाल आना स्टार्ट हो गया है, जबकि इसे लगाए हुए आधा मिनट भी नहीं हुआ है, मुश्किल से 5 सेकेंड हुआ। इतने में ही इस पानी में उबाल आना स्टार्ट हो गया है। तो आप सोच सकते हैं कि ये पानी कितनी जल्दी गर्म हो जाएगा। जब तक ये पानी गर्म नहीं हो जाता है तब तक मैं ऐसे ही रिकॉर्डिंग चालू रखूँगा। दोस्तों अभी वाटर हीटर को लगाए हुए मात्र 1 मिनट हुआ है और 1 मिनट में ही यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी में भाप निकलना स्टार्ट हो गया है। जब 1 मिनट में इतना गर्म हो गया तो 5 मिनट में ये पानी कितना गर्म हो सकता है आप समझ सकते हैं। तो थोड़ी देर और हम इंतजार कर लेते हैं और देखते हैं कि ये पानी कितना गर्म होता है। अभी लगभग 2 मिनट हो चुका है और 2 मिनट में इस बाल्टी के पानी में देखिए कितना भाप निकलना स्टार्ट हो गया है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग 4 मिनट हुआ है और 4 मिनट में ही ये पानी पूरी तरह से गर्म हो गया है। इतना गर्म हो गया है कि आप इसमें उंगली नहीं डाल सकते हैं। तो इसी प्रकार से आप लोग भी इस ठंडी के मौसम में खुद से पावरफुल वाटर हीटर बनाकर पानी गर्म करके नहा सकते हैं। और इस पावरफुल वाटर हीटर को बनाने में मात्र 25 रुपये का खर्च आता है, जबकि यदि आप मार्केट से वाटर हीटर परचेज करते हैं तो लगभग आपको 500 से 700 रुपये देना पड़ेगा। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार के एक और जुगाड़ वाली वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।